Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है। उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। आज जिस चीज़ की हम अनबॉक्सिंग कर रहे हैं वो USB मिल्क फ्रोज़र है, रिचार्जेबल है, चार्जिंग होती है इसकी। आम USB चार्जर जो कि हम घरों में यूज़ करते हैं। तो इसकी अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं। लेट्स स्टार्ट। बॉक्स खोलते हैं। देखने में तो लुक काफ़ी अच्छी लग रही है इसकी। नाउ लेट्स सी व्हाट विल हैपन नेक्स्ट। जी, तो ये हमने इसको खोल लिया है। इसके अंदर एक ये इसकी मोटर है और साथ इसके एक चार्जर दिया गया है जो कि अडाप्टर के बगैर है, केबल है जस्ट, चार्जर वगैरह कोई नहीं है बिल्कुल। और देखते हैं और क्या है इसमें। जी, ये है एक चीज़ इसके साथ यूज़ करते हैं। स्पीड क्या है इसकी? स्पीड आई थिंक के बेहतर है स्पीड इसकी। ये नॉर्मल घर में हम अंडा वगैरह इस किस्म की मिक्सिंग या बीटिंग के लिए ये ठीक रहेगा। और बाकी फ्रोज़र है इसका, कॉफ़ी के लिए हम इसको यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर हुक्स बनी हुई हैं, शायद इसमें तो नज़र आए, लेकिन ये कट्स आप देख सकते हैं, इसमें ये कट बने हुए हैं। तो ये इसके अंदर फिक्स होते हैं, इसकी अपनी एक स्पेस बनी होती है, उधर फिट हो जाएं तब ये बंद होता है, अदरवाइज़ ये नहीं होता। ये अपनी जगह पे आ गए और अब ये चलने लग जाएगा। इसको चलाते हैं। अमेजिंग चीज़ है। और इसकी इंडिकेशन लाइट्स भी हैं। आई थिंक अभी इसकी बैटरी जो है फुल है, इसलिए अब स्पीड ज़्यादा दे रहा है। अच्छा, डिफरेंट टाइम पे जब इसकी आप पावर ऑन या पावर ऑफ करेंगे तो ये स्पीड देगा। एक दफ़ा हमने प्रेस की, अभी ये दूसरे नंबर तक है, 2 लाइट्स इसकी ऑन हो रही हैं। फिर बंद किया, फिर ऑन किया, अब तीनों लाइट ऑन हो गई हैं। और जैसे तीनों लाइट ऑन, स्पीड भी इसकी बढ़ गई। फिर बंद किया और दोबारा जब हमने ऑन किया तो अब स्पीड 1 नंबर पे है, मतलब सबसे कम स्पीड है इसकी। आई विल रिपीट। ये इसका ओवरऑल फंक्शन है। तो बहुत अच्छी चीज़ है, यूज़ करनी चाहिए। उम्मीद है आप लोगों को ये छोटी सी कोशिश हमारी अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम।